लो बजट में 8 GB रैम और एसएसडी के साथ पीसी लेना है तो ये वाला पीसी ले सकते हो। इस पीसी का ऑर्डर आया बिहार से, जिनका ऑर्डर उनका नाम है दीपक सर। को पीडीएफ फाइल मोबाइल में रीड करने में प्रॉब्लम होती थी और पीसी का बजट बहुत ही कम था, इसलिए इस पीसी में हम लगाए हैं i3 का प्रोसेसर, A61 मदरबोर्ड, हीटसिंक पेस्ट वाला फैन, 8 GB का रैम, 128 GB का एसएसडी। और हाँ, ईपीसी ऑफिस वर्क एसए सेंटर और पढ़ने के लिए तो एकदम बेस्ट है। अगर तुमको फोटोशॉप कोरल में काम करना है तो चौथा जनरेशन का प्रोसेसर लेना, उसमें ज़्यादा अच्छा ग्राफिक मिल जाता है। इस सेटअप का प्राइस कितना होगा कमेंट में बताओ, और तुमको लेना है तो हमको व्हाट्सअप करो। बाय बाय, टाटा।